بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله أمید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بیسیکلی اعراب کا ہے اور ہم نے لاسٹ کلاس میں اگر ہم جلدی سے ریکیپ کریں تو ہم نے پڑھا تھا کہ اسم کے بارے میں آپ کو چار باتوں کا پتہ ہونا چاہیے اس کے جنس کے بارے میں عدد کے بارے میں وسعت کے بارے میں اور اعراب کے بارے میں اور اعراب ہمیں بیسیکلی نہیں پتہ تھا تو ہم نے اسی سے شروعات کی تھی اور میں نے کہا تھا کہ معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی آخری حالت کی تبدیلی کو اعراب کہتے ہیں آپ کو یہ چیز تو سمجھ میں آ گئی تھی کہ معنی کی تبدیلی کے بغیر کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس حامدن لکھا ہوا ہے یا حامدن لکھا ہوا ہے یا حامدن لکھا ہوا ہے تو بیسکلی یہ وہی حامد ہے تو اس میں معنی کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہم حامدن سے بھی مراد جس حامد کی ہم بات کر رہے تھے وہی حامد ہے حامدن بھی وہی حامد ہے اور حامدن بھی وہی حامد ہے جو اس کی دوسری بات تھی کہ اسم کی آخری حالت کی تبدیلی اس کو اعراب کہتے ہیں تو وہ جو حالت تھی وہ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں حالت کے بارے میں انشاءاللہ آنے والی کلاس میں بتاؤں گا تو آج جو ہم ہیں وہاں سے شروع کریں گے یاد رکھیے کہ اعراب کے لحاظ سے تین ہی بیسکلی حالتیں ہوتی ہیں اسم کی تین حالتیں ہوتی ہیں جیسے آپ کو اوپر نظر بھی آ رہا ہوگا تین حالتیں ہوتی ہیں ٹھیک ہے اب وہ تین حالتیں کیا ہیں میں انشاءاللہ آپ کو لکھ دیتا ہوں پہلی حالت کو ہم کہتے ہیں حالت رفع یہ عربی میں آپ کو رفع ملے گا اسی طرح حالت نصب دوسری حالت یہ ہوتی ہے اور تیسری حالت ہوتی ہے حالت جر انشاءاللہ دعا لازمی پڑھ لیجئے تاکہ انشاءاللہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ میں آئیں تین حالتیں آپ کو پتہ لگ گئی ٹھیک ہے انشاءاللہ تو اگر ہم واپس اس تعریف پہ جائیں کہ معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی آخری حالتیں تو آخری حالتیں تین ہیں رفع کی حالت ہے نصب کی حالت ہے اور جر کی حالت ہے اور یہاں پہ بھی نا آپ کو یوزلی دیکھیں دو پیش ہیں دو زبر ہیں اور دو زیر نظر آ رہی ہیں یہاں تک انشاءاللہ بات کلیئر ہے اب بیسکلی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو تھوڑی سی ہسٹری بتاؤں تاکہ آپ کو یہ باتیں آسانی سے زیادہ سمجھ میں آئیں یاد رہے آپ کو ماشاء اللہ تین حالتیں پتہ لگ گئی نا یاد رکھیے گا تین حالتیں ہیں حالت رفع حالت نصب اور حالت جر اب یہ ہیں کیا ان کی مطلب تعریف کیا ہے یہ میں انشاءاللہ پہلے میں تھوڑی سی ہسٹری بتا دوں پھر آپ کو بتاؤں گا ٹھیک ہے جی انشاءاللہ تھوڑا سا انتظار کیجیے آپ فی الحال لکھ لیجیے اپنے نوٹس میں دیکھیے ہم اعراب پڑھ رہے ہیں اعراب کے لحاظ سے ہم اعراب کا ٹاپک پڑھ رہے ہیں نا تو اعراب کے لحاظ سے اسم جو ہے نا دو طرح کا ہوتا ہے آیا وہ معرب ہوتا ہے یا وہ مبنی ہوتا ہے آپ کہیں گے اس میں اب یہ کیا نہیں باتیں ہیں دیکھیں آپ اس طرح سے سمجھیں کہ آپ کی کلاس میں دو لڑکے ہیں ایک لڑکا جو ہے وہ صبح میں چائے پراٹھا کھاتا ہے دوپہر میں چاول کھاتا ہے اور رات میں چکن کھاتا ہے ٹھیک ہے دوسرا لڑکا ہے جو صبح میں چائے پراٹھا کھاتا ہے دوپہر میں بھی چائے پراٹھا کھاتا ہے اور رات میں بھی چائے پراٹھا کھاتا ہے ٹھیک ہے نا تو اس طرح سے سمجھیں تو اسی طرح ایسا ہے کہ اعراب میں نا دو قسم کے اسم ہیں ایسے اسماء جن کی آخری حالت کبھی آپ دیکھیں گے دو پیش ہو جائے گی یعنی چینج ہو جائے گی نا تو کبھی وہ دو زبر پہ آ جائیں گے کبھی وہ دو زیر پہ آ جائیں گے اس طرح کبھی پیش یا زبر یعنی چینج ہوتی رہے گی ان کی آخری حالت اور دوسری طرف آپ کے پاس ایسے اسم ہوں گے جو کہ اگر ایک ہی حالت میں ہیں تو وہ اسی حالت پہ رہیں گے ٹھیک ہے نا تو جو چینج ہوتے ہیں اسماء ان کو ہم کہتے ہیں معرب یعنی اب میں نے آپ کو ایک ورڈ بتایا تھا نا حامدن اب غور کیجئے تو آپ کو تھوڑی دیر بعد حامدن نظر آیا یعنی دو زبر کے ساتھ چینج ہو گیا اسی طرح حامدن نظر آیا تو آپ یہ کہیں گے کہ یہ ایک معرب ورڈ ہے معرب اسم ہے یعنی وہ جو چینج ہو رہا ہے دوسری طرف مبنی ہے مبنی کیا ہے اور اس کی قسم کیا ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو مبنی کے ٹاپک میں پڑھاؤں گا لیکن بس ابھی تک یہ یاد رکھیے کہ جو مبنی ہے نا ان کی آخری حالت جو بھی ہو وہ چینج نہیں ہوتی اور مزید میں انشاءاللہ تفصیل سے بتاؤں گا پریشان نہیں ہونا انشاءاللہ معرب کے ٹاپک پہ واپس آ جائیں دوبارہ دیکھیں کہ اعراب دو قسم کے ہوتے ہیں یعنی وہ دو لڑکے جو صبح میں ناشتہ دوپہر میں کچھ اور رات میں کچھ اور ٹھیک ہے نا مبنی وہ جو تینوں ٹائم پہ ایک ہی کھانا کھائیں اس طرح سے سمجھیں تو معرب میں دیکھیں ہم نے حامد اور اس طرح سے اگزامپل سے سمجھا آئی ہوپ کہ انشاءاللہ آپ کو یہاں تک بات جو ہے وہ کلیئر ہوگی اب آ جائیں بیسیکلی معرب کے اوپر ہم نے معرب کا آج انشاءاللہ ٹاپک دیکھنا ہے اور کوشش کروں گا کہ میں جتنا آسانی سے آپ کو سمجھا پایا وہاں پہ وہاں تک سمجھا دوں تو یہ جو معرب اسماء ہوتے ہیں معرب اسماء یعنی ایسے اسماء جو کہ اپنی آخری حالت کو تبدیل کرتے ہیں نا
इसको मैं ऊपर ले जाऊं, तो वो बेसिकली दो तरह के होते हैं, इसमें भी आगे मजीद ना सब डिवाइडेड हैं दो किस्मों में। ऐसे मौरब अस्मा जिनको हम कहते हैं मुनव्विन, ठीक है, और ऐसे मौरब अस्मा जिनको हम कहते हैं गैर मुनव्विन। और अगेन जब भी मैं कह रहा हूँ ना मौरब अस्मा, अस्मा इस्म की जमा है, ठीक है, नाउंस, तो जब भी मैं कहूँ मौरब तो आपके माइंड में आना चाहिए कि हाँ ये वो वाले बच्चे हैं जो सुबह दोपहर शाम में डिफरेंट डिफरेंट खाना खाएं, ठीक है, इनकी तीन हालतें चेंज होती रहें। उनमें भी बेसिकली हमारे पास दो किस्म की मौरब आ जाते हैं, एक होता है मुनव्विन, एक होता है गैर मुनव्विन। किसी ने मुझे कहा था कि आप थोड़े नुक्ते तफसील से, इंशाल्लाह मैं ज़रा इनको गाढ़ा लिख दूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है ना। इसी को आपने देखा होगा ग्रामर की अक्सर किताबों में मुनसरिफ भी कहते हैं, मुनव्विन या मुनसरिफ या गैर मुनव्विन या फिर गैर मुनसरिफ, ठीक है ना, ये दोनों एक ही चीज़ें हैं, एक ही चीज़ के दो नाम हैं, मुनसरिफ या मुनव्विन या फिर गैर मुनसरिफ या फिर गैर मुनव्विन, ठीक है जी, ये नाम याद रख लीजिए, इनमें से कोई भी आप कीजिए। हम इंशाल्लाह सो फार मुनसरिफ को लेके चलते हैं। इससे पहले कि मैं आगे चलूँ, जल्दी से हम रिकैप करते हैं कि हमने क्या देखा। हमने ये देखा कि इसम की तीन हालतें क्या होती हैं, सॉरी, इसम की तीन हालतें क्या होती हैं, हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर, ठीक है। और हमने डेफिनेशन के अतबार से ही कहा था कि उसकी हालतें चेंज होंगी। हालतों को समझाने से पहले मैंने आपको थोड़ा सा पीछे ले गया और मैंने आपको कहा कि इसम दो तरह के होते हैं, आया वो मौरब जो अपनी हालत चेंज करेंगे या फिर वो मबनी होते हैं, ठीक है। मबनी क्या होता है, इंशाल्लाह हम इसको डिटेल में देखेंगे। फिर मैंने कहा कि मौरब में भी हमारे पास दो तरह के अस्मा होते हैं, यानी चेंज करने वाले जो हालतें हैं ना उनमें भी दो तरह की कैटेगरी होती है, मुनसरिफ या फिर गैर मुनसरिफ, या फिर हम उनको मुनव्विन या गैर मुनव्विन कहें, कोई मुश्किल नहीं है इंशाल्लाह ताला। अब आगे आ जाएं मुनसरिफ के ऊपर, हम इंशाल्लाह डिटेल में मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ को पढ़ते हैं। तो हमने कहा कि दो मौरब अस्मा हैं, एक है मुनसरिफ और एक है गैर मुनसरिफ, या आप मुनव्विन कह लें या जो भी आपको आसानी लगे, एक ही बात है। तो मुनसरिफ अस्मा, अच्छा, अब इस चीज़ को इस तरह से समझें कि हमारे पास जो अरबी में अस्मा है ना, उनमें से ऑलमोस्ट तमाम ही बेसिकली वो ऑलमोस्ट मुनसरिफ ही हैं। मुनसरिफ क्या है मैं इंशाल्लाह आपको बताता हूँ। फर्स्ट करें, अगर मैं कहूँ कि 100 में से ना आप लगा लें 85% जो कि हमारे अस्मा हैं, नाउंस हैं, वो मुनसरिफ होते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ऐसे अस्मा जिनके ऊपर तनवीन आए, तनवीन से मुराद आपको याद होगा दो ज़बर, दो ज़ेर या दो पेश, तो ऐसे अस्माओं को बेसिकली कहते हैं कि ये मुनसरिफ अस्मा है। जैसे कि मैं कहूँ ज़ैदुन, देख रहे हैं ना, इसके ऊपर दो पेश आ रही है, या फिर ज़ैदन, दो ज़बर आ रहे हैं, और ज़ैदिन। तो एक बात तो ये होगी सबसे पहले कि ये बहुत ज़्यादा हैं, 85% बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी ऑलमोस्ट आपको, फ़र्ज़ करें आपने अरबी में कोई किताब पढ़ रहे थे और आपको वहाँ पर ये लफ्ज़ मिला, ठीक है, और अब इसके ऊपर कुछ भी नहीं, यहाँ पे हा के ऊपर ज़बर है, मीम के नीचे ज़ेर है, दाल के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ। अब 85% का मतलब यह है कि आप एक गालिब गुमान यही करेंगे कि भाई ये हामी दुन ही हो सकता है, ठीक है ना। माना ये कि हमें भी अगर कभी कभी थोड़ी बहुत अरबी आ जाए या ना भी आए, तो हम अरबी बोलने की जब मिमिक्री करते हैं तो हम हर चीज़ के साथ तनवीन लगाते हैं, जैसे कि कुर्सी लाए उन, ठीक है, पंखा चलाए उन, तो हर चीज़ के साथ हम समझते हैं तनवीन लगाने से वो इसम जो है वो जो चीज़ है वो अरबी हो जाएगी। तो तकरीबन आप देख लें 85% मुनसरिफ जो है वो तनवीन के ऊपर ही आते हैं अस्मा हमारे, तो शायद इस वजह से ये बात ठीक भी है। तो अगर वो तीन हालतों को आप वापस आ जाएं तो आपको पहली बात क्या पता लगी कि 85% है, बहुत ज़्यादा हैं, और ये आप देख लें कभी दो पेश पे, कभी दो ज़बर पर और कभी दो ज़ेर पर। अब वो जो हालत रफ़ा और नसब और जर लिखवाई थी और मुनसरिफ में आए, तो अगर मैं दोबारा वो लिखूँ, वो तीन हालतें क्या थीं? पहली हालत थी हालत रफ़ा, दूसरी हालत थी हालत नसब, और तीसरी हालत थी हालत जर, ठीक है। तो याद रखिए कि जो मुनसरिफ इस्म की हालत रफ़ा है वो ज़ैदुन यानी दो पेश के ऊपर आएगी, ठीक है, यानी अगर आपको दो पेश नज़र आ रहे हैं तो आप कहेंगे कि ये वाली हालत रफ़ा की हालत है। और रफ़ा की हालत में होने का क्या मतलब है, उसके बहुत सारे मतलब होंगे, इंशाल्लाह हम मरफूआत के टॉपिक में तफसील से पढ़ेंगे, आहिस्ता आहिस्ता, परेशान ना हो, लेकिन आप दो पेश देखें तो कहें कि ये रफ़ा की हालत है। अगर आप देखें
दो ज़बर और एक अलिफ़ साथ में लिखा हुआ, और इसका भी एक एक्सेप्शन है कि बाज़ों का दो ज़बर आते हैं लेकिन अलिफ़ नहीं आता, वो हम अभी देखते हैं वो क्या होता है। तो दो ज़बर आपको नज़र आए तो इसका मतलब होगा कि ये वाली नसब की हालत है मुनसरिफ की। ठीक है, हम याद रखें कि हम मुनसरिफ अस्मा पढ़ें, मुनसरिफ अस्मा यानी ऐसे अस्मा जिन पे तनवीन आती है। जब मैं आपको गैर मुनसरिफ के बारे में बताऊंगा ना, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं बात ही मुनसरिफ इतनी क्यों इतनी गहराई से कह रहा हूँ। और हालत जर जैसा कि आपने सही गेस किया, दो ज़ेर से होगी, तो ये बन गया ज़ैदिन। ठीक है ना, तो मुनसरिफ अस्मा में दो पेश रफ़ा की निशानी देता है, दो ज़बर ये इंडिकेट करता है कि ये नसब की हालत में है, और दो ज़ेर ये इंडिकेट करता है कि ये जर की हालत में है। जैसे कि अब मैं एक और वर्ड ले लूँ, किताब। तो अगर आपको मिल रहा है किताबुन, तो आप कहेंगे ये हालत रफ़ा में है, किताबन हालत नसब में है, और किताबिन हालत जर में है। इसी तरह अगर मैं कहूँ हामिद, तो अगर आपको हामिदुन दो पेश पे मिल रहा है तो हालत रफ़ा में है, हामिदन हालत नसब में है, और हामिदिन हालत जर में है। यहाँ तक आई होप कि इंशाल्लाह आपको बात समझ में आ गई होगी कि देखें मुनसरिफ अस्मा हमने पढ़े थे कि ये बहुत ज़्यादा हैं, यानी 85% अस्मा मुनसरिफ ही हैं। इसका मतलब ये है कि उनके ऊपर तनवीन आती है। तनवीन अगर आप याद करें ना, तो मैंने ये जो दूसरा नाम आपको बताया था ना मुनव्विन, तो वो इसी से निकलता है, नव्वना युनव्विनु तनवीनन। तनवीन हम किसे कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर को ही कहते हैं ना। तो ऐसे अस्मा मतलब बस याद रख लीजिए कि अगर आपको किसी इस्म के ऊपर दो ज़बर या दो ज़ेर या दो पेश नज़र आ रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये है कि ये मुनसरिफ इस्म है या मुनव्विन इस्म आप कह दें। ठीक है ना, उसका ये मतलब है कि तीन हालतों में, ये तीन हालतें हैं ना, तो इसकी देखें कितनी शक्लें हैं, दो पेश पे पहली शक्ल, दो ज़बर पे दूसरी शक्ल, और दो ज़ेर में तीसरी शक्ल। तो आप देख रहे हैं कि ये तीन हालतों में तीन शक्लें बदल रहे हैं, कभी दो ज़बर पे जा रहे हैं, कभी दो पेश पे जा रहे हैं, और कभी दो ज़ेर में जा रहे हैं। आई होप कि इंशाल्लाह आपको ये बात क्लियर आ रही होगी। अगर मैं इस टॉपिक को समराइज़ करूँ ना, तो हमने तीन बातें अगर आप ये नोट्स में लिखें, तो सबसे पहली बात कि कसीरु तादाद 85%, यानी मोस्टली जो हैं आपके 85% अरबी में जो इस्म हैं, जो नाउन्स हैं, वो मुनसरिफ ही हैं, मतलब दो ज़बर सॉरी दो ज़ेर और दो पेश पे आएँ, तो आप पहचान जाएँ कि ये मुनसरिफ हैं। दूसरी बात यह है कि इस पे बेसिकली आपको क्या, जो यही बात मैंने यहाँ लिखी, आपको तनवीन नज़र आएगी। ठीक है ना, यानी तनवीन नज़र आ रही है तो वो मुनसरिफ हैं। तीसरी बात ये कि तीन हालतों में तीन ही शक्लें। ठीक है, अभी आप परेशान हो रहेंगे, अब ये क्या बात थी? देखिए तीन हालतें कौन सी हैं, पहली हालत सॉरी हालत रफ़ा की, दूसरी हालत हालत नसब में, और तीसरी हालत हालत जर में। ठीक है ना, एक हालत ये हो गई, दूसरी हालत ये हो गई, तीसरी हालत ये हो गई, और तीन शक्लें, यानी मैंने ये बात यहाँ लिखी हुई, तीन हालतों में तीन शक्लें। शक्लें क्या हैं? यहाँ पे दो पेश के साथ, दो ज़बर के साथ, और यहाँ पे देखें दो ज़ेर आए में, तो तीन हालतों में तीन शक्लें। तो ये बात आपको बेसिकली मुनसरिफ में बताती है, और ये बहुत ज़्यादा हैं। आपको इंशाल्लाह बात समझ में आ गई होगी। अगर हम ज़रा वापस जाएँ, तो हमने कहा था कि हमारे पास दो तरह के अस्मा होते हैं, आया वो मौरब हों या मबनी हों। मौरब वो जो हालतें चेंज करें, मबनी वो जो हालतें चेंज ना करें। और फिर मैंने आपको बताया था कि मौरब में दो तरह के होते हैं, मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ, या आप उनको मुनव्विन या गैर मुनव्विन कहते हैं। ठीक है, हमने मुनसरिफ देखा कि मुनसरिफ वो होते हैं जिनके ऊपर तनवीन आ रही होती है, ठीक है, और उनकी तीन हालतों में तीन शक्लें होती हैं, और वो बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं। अब आपको ये बात समझ में आ गई? अब देखें, आपको ये बात तफसीलन कम्प्लीटली पूरी समझ में आ जाएगी जब मैं आपको ये गैर मुनसरिफ बताऊंगा। ठीक है ना, ये जो आधी अधूरी बातें आपके सवाल जहन में सवाल आ रहे हैं ना, अभी दूर हो जाएंगे। अब हम पढ़ते हैं गैर मुनसरिफ क्या होते हैं। यहाँ आ जाएं, इसको मैं ज़रा यहाँ ले आता हूँ, चलें। अच्छा जी, मुनसरिफ हमने देख लिया, गैर मुनसरिफ, या आप इसको गैर मुनव्विन कहें। इसका मतलब ये है, गैर मुनसरिफ बेसिकली हमने अगर 100 में से 85% कह दिया कि मुनसरिफ हैं, तो अगर आप 100 में से 85 निकालें तो अराउंड 50% बचता है ना। तो उन 50% में से मैं कहता हूँ कि अराउंड 13% जो अस्मा जो हमारे पास आते हैं ना, वो गैर मुनसरिफ होते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात तो आप यहाँ लिखें,
सबसे पहली बात तो आप ये लिखें कि 13%, यानी ये थोड़े से हैं, 13% 100 में से कितना होगा, थोड़े से होंगे। दूसरी बात, अब होते क्या हैं ये बेसिकली, इनके ऊपर देखें मुनसरिफ या मुनसरिफ यानी तनवीन के साथ थे, गैर मुनसरिफ मतलब तनवीन नहीं होगी, जैसे कि हमारे पास असमा होते हैं, जैसे एक नाम है यूसुफ, तो आप देखेंगे कि यूसुफ के ऊपर, अब यहाँ पे आखिरी इस्म के ऊपर कुछ नहीं लिखा ना, तो अब आप ये नहीं कहेंगे कि यूसुफुन, नहीं, इस तरह के हमारे पास भी नाम मिलते हैं जिन पे सिर्फ सिंगल पेश हो, तो यूसुफू, ठीक है, तो यूसुफू। इसी तरह आप देखते हैं मक्का, आपको मक्का तुन नहीं मिलता बल्कि मक्का तू। तो इस तरह के जो अस्मा होते हैं जिनके ऊपर सिंगल पेश होती है या सिंगल ज़बर होता है, तो इस तरह के अस्माओं को बेसिकली हम क्या कहते हैं, गैर मुनसरिफ। सिंपल इज़ दैट। आपको ये बात समझ में आ गई, तनवीन वाले अस्मा जो हैं उनको मुनसरिफ कहेंगे, जैसे जैदुन, ठीक है, इस पे तनवीन आ रही है, और जो जिन पे तनवीन नहीं आ रही उनको हम क्या कहेंगे, गैर मुनसरिफ या गैर मुनव्विन, जो भी आपको आसान लगे, ठीक है ना। इंशाल्लाह तो ये बात इंशाल्लाह आपको समझ में आ गई होगी। और ये 13% है मतलब थोड़े से हैं। तीसरी बात क्या है, अब तीन हालतें ज़रा लिखें यहाँ पे, हालत रफा, हालत नसब और हालत जर, ये तीन हालतें थी ना। तो अगर मैं यूसुफ़ की तीन हालतें लिखूँ तो आप सही पहचानेंगे, पेश के साथ ये यूसुफ़ हालत रफा में आ गया। आप सोचें हालत नसब में क्या आएगा, आपने यही कहेंगे कि ज़बर के साथ हालत नसब में आ जाएगा यूसुफ़ा, यहाँ पे पेश है, ठीक है। और हालत जर में आप कहेंगे कि यहाँ पे आ जाएगा यूसुफ़ी, नहीं ऐसा नहीं होता। गैर मुनसरिफ में जो जर है ना उसमें ज़ेर नहीं आती, ठीक है ना, उसमें ज़बर ही आता है, उसमें नसब में भी ज़बर आता है और जर में भी ज़बर ही आता है। अब यही बात आपकी उस सोच को डिनाई कर देगी जो मैंने बुक वन कह रहा हूँ पिछले लेक्चर में कहा था कि एराब जो हैं वो हरकात नहीं है, ठीक है ना। तो अगर आपने समझ लिया है कि जर जो है उसका मतलब ज़ेर है तो ये आपने गलत समझा है। मैंने ये बात कही है कि निशानियों के तौर पे हम कह सकते हैं, वो भी मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ में, आगे हम तफसील से पढ़ेंगे ना तो आपको इंशाअल्लाह ताला टॉपिक मज़ीद समझ में आ जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं निशानी के तौर पे, जो पेश है वो रफ़ा की निशानी है, जो ज़बर है वो नसब की निशानी है, और यहाँ पे देखें अगेन जो ज़बर है गैर मुनसरिफ में वो जर की निशानी है, यहाँ पे ज़ेर नहीं आया। ऑल दो अगर ये फ़र्ज़ करें मुनसरिफ होता, जैसे कि हामिद है, तो हामिदुन में दो पेश रफ़ा की निशानी है, दो ज़बर नसब की निशानी है, और वहाँ देखें दो ज़ेर आ गया, तो दो ज़ेर जर की निशानी है। आपको बात समझ में आई। तो अब देखिए गैर मुनसरिफ को अगर मैं समराइज़ करूँ तो ऐसे अस्मा जो कि थोड़े से हैं, 13% हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ 13% कुछ भी नहीं होता, 13%। दूसरी बात क्या है कि इसमें तीन हालतें हैं और दो शक्लें हैं। इसका क्या मतलब है, तीन हालतें क्या हैं हमारे पास, हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर। दो शक्लें क्या हैं, ये देखें यूसुफ़ एक शक्ल हो गई, यूसुफ़ा और यूसुफ़ा ये दोनों एक ही शक्लें हैं ना, तो यानी इसकी हालत नसब में भी ज़बर है और हालत जर में भी ज़बर है। तो हम कहेंगे कि इसकी तीन हालतों में दो शक्लें रहती हैं, तीसरी शक्ल नहीं आती। और तीसरी बात क्या है कि इसकी निशानी हरकात है। हरकात से क्या मतलब है, आपको अगर लेक्चर 1 या 2 याद हो तो मैंने कहा था कि ज़बर पेश और ज़ेर को हम हरकात कहते हैं। तो हरकात आपको नज़र आ जाएँ तो आप कहेंगे कि ये मुनसरिफ नहीं गैर मुनसरिफ इस्म है। आपको बात इंशाल्लाह समझ में आ रही है मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ की। हम डिटेल में इंशाल्लाह अभी इसके जाएंगे तफसील के साथ आने वाली इंशाल्लाह क्लास में। एक अहम बात जो मैंने आपको कहनी थी वो ये थी, अगर मुनसरिफ में वापस आ जाएँ, वो थी कि ज़ैदुन दो पेश के ऊपर हालत रफ़ा है और हालत नसब में दो ज़बर के साथ एक अलिफ़ आ रहा है, ये अलिफ़ वाला बात ना। तो मैंने कहा था इसके दो एक्सेप्शन कायदे हैं, वो बेसिकली दो कायदे क्या हैं, जब दो ज़बर आएँ और अलिफ ना आए, तो सिंपल है इंशाल्लाह, वो दो ही कायदे हैं। पहला कायदा है कि ऐसा वर्ड, अगर मैं तीन हालतें लिख दूँ, हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर, ये तीन हालतें हैं ना हमारे पास, ठीक है, हो गया हालत जर,
तो ऐसा इसम जो गोलता पर ख़त्म हो, जैसे कि मैं कहूँ जन्नतुन, ठीक है ना, ये गोलता पर ख़त्म हो रहा है ना, ये गोलता है, तो जन्नतुन हालत रफ़ा में हो जाएगा। आप मुझे बताएं हालत नसब क्या होगी। आपने सही गस किया इंशाल्लाह, ये तनवीन वाला है ना, तो दो ज़बर आ जाएंगे, तो जन्ना तन। अब मैंने ये कहा था कि दो ज़बर के साथ एक अलिफ आना चाहिए, सिवाय ये कि दो कायदे हों। तो पहला कायदा ये कि अगर कोई इसम गोलता पर ख़त्म हो ना, तो उसके बाद दो ज़बर के अलिफ नहीं आता। तो यहाँ पे अगर मैं अलिफ लिख दूँ ना, तो वो गलत हो जाएगा। तो बस दो गोलता के बाद, दो ज़बर के बाद अलिफ नहीं आता। और इसकी हालत जर क्या होगी इंशाल्लाह सोचिए। दो इसम हैं, दो हरकात हैं, तो ये दो ज़ेर के साथ जन्नतिन। इंशाल्लाह क्लियर है। पहली बात तो ये होगी ऐसे असमा जो गोलता पर आई, अपने बात नोट्स में लिख लीजिए, ठीक है ना। गोलता पर आ रहे हैं तो हालत नसब में दो ज़बर के बाद अलिफ नहीं आएगी। अच्छा, दूसरी बात क्या है, ऐसे असमा जो हमज़ा पर ख़त्म हो और उससे पहले अलिफ आए, जैसे कि ये तीन हालतें हैं ना, मैं अगर यहीं पे इसको थोड़ा साइड पे लिख दूँ, ये अलिफ और यानी लास्ट वर्ड उनका जो है वो हमज़ा हो और उससे पहले अलिफ हो। जैसे कि मैं कहता हूँ आसमान, आसमान को अरबी में कहते हैं समा, तो समा उन। अब देखें आखिरी वर्ड हमज़ा था, उससे पहले अलिफ था, तो हालत रफ़ा में। हालत नसब क्या होगी जल्दी बताइए इंशाल्लाह। ठीक हो गया, समा अन, आपने ठीक गेस किया इंशाल्लाह। साथ साथ बोलिए भी, ठीक है, ऑल्दो कि मैं आपको सुन नहीं पा रहा, लेकिन आप बोलेंगे तो इंशाल्लाह आपको आइडिया होगा। तो ये समा अन, हमज़ा से पहले अलिफ आ रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे अलिफ बाद में नहीं आएगा। तीसरी बात, समा इन, इंशाल्लाह क्लियर है। ऐसी बात मैंने क्यों कही है, क्योंकि देखिए आपको ऐसे असमा मिलेंगे जिनके एंड में हमज़ा आएगा लेकिन उनसे पहले अलिफ नहीं होगा। जैसे हम कहते हैं फॉर एग्जांपल, एक वर्ड है सू, बुराई को कहते हैं। तो देखिए अब आखिरी वर्ड तो हमज़ा है लेकिन उससे पहले अलिफ नहीं है ना, तो ये सू उन, हालत रफ़ा हो गया, सू अन। अब आपने कहना है अच्छा ये देखो हमज़ा तो आ रहा है लेकिन इससे पहले अलिफ नहीं है ना, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे इसके बाद में अलिफ आना चाहिए, सू अन। इसी तरह आखिरी हालत क्या हो जाएगी, सू इन। क्लियर है इंशाल्लाह ये बात। तो ये मैंने इंशाल्लाह आपको बात बतानी थी। जल्दी से हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने कहा था एराब के टॉपिक में कि माने की तब्दीली के बगैर इसम की आखिरी हालत या तब्दीली को एराब कहते हैं। माने की तब्दीली के बगैर का मतलब था कि अगर वो हामिदुन से हामिदन या हामिदिन हो रहा है, तो वो हामिद वही है, उसके माने में तब्दीली कोई नहीं हो रही, ऑल दो कि उसका स्टेटस चेंज हो रहा है, उसकी हालत चेंज हो रही है। हालत चेंज होने से कभी वो सब्जेक्ट बन जाता है या कभी ऑब्जेक्ट बन जाता है। वो हालतें क्या थी, मैंने आपको यहाँ लिखवाया था कि एक होती है हालत रफ़ा, ठीक है, एक होती है हालत नसब और एक होती है हालत जर। ये बताने के बाद मैंने आपको थोड़ा सा पीछे ले गया और मैंने कहा कि एराब बेसिकली हमारे पास दो किस्म के होते हैं, ऐसे किस्म के कि वो जो अपनी हालतों को चेंज करते हैं, कभी दो पेश के साथ, कभी दो ज़बर के साथ या कभी दो ज़ेर के साथ, और ऐसे वो जो हालतों को चेंज नहीं करते। और इस टॉपिक को अभी मैंने छेड़ा नहीं है, ठीक है, वो क्या होते हैं वो इंशाल्लाह तफसील में देखेंगे, उसको हम बाद में देखेंगे। फिर मैंने आपको कहा था कि जो मौरब हैं इसमें हमें दो किस्म के मज़ीद असमा डिफरेंट मिलते हैं, एक वो जिनको हम मुनसरिफ कहते हैं यानी वो तनवीन वाले, जैसे कि हामिद उनके ऊपर दो तनवीन आ रही है ना, दो पेश आ रहे हैं, और एक को हम कहते हैं गैर मुनसरिफ जिन पर तनवीन नहीं आती। सो जो तनवीन वाले होते हैं वो 85% यानी तनवीन वाले ज़्यादा होते हैं, हम गैर मुनसरिफ के मुकाबले में देखें ना, तो मुनसरिफ असमा यानी जब भी अब मैं मुनसरिफ कहूँ तो आपको समझ में आ जाए कि ये तनवीन वाले असमा हैं, ठीक है ना। आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको अरबिक टर्मिनोलॉजी की तरफ भी लेके जा रहा हूँ। तो मुनसरिफ असमा देखें 85% हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि वो तीन हालतों में तीन शक्लें भी बदल रहे हैं, कभी वो दो पेश पे जा रहे हैं, कभी दो ज़बर पे और कभी दो ज़ेर पे, यानी इनकी डिफरेंट तीन शक्लें हैं। बात समझ में आ रही है, और इनकी निशानी क्या है, तनवीन है, ठीक है। हमने यहाँ देखा था कि हालत रफ़ा में ज़ैदुन ज़ैदन, दो ज़बर के साथ अलिफ और ज़ैदिन, किताबुन किताबन किताबिन, हामिदुन हामिदन हामिदिन, इस तरह इंशाल्लाह आप मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमिन। तो जो उन है वो हालत रफ़ा है, अन है हालत नसब और इन हालत जर, मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमन, मैंने लिखा नहीं, इंशाल्लाह आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये मैंने समराइज़ करके लिख दिया, 85% तनवीन और तीन हालतों में तीन शक्लें। तीन शक्लों से मुराद क्या है, वही जो बात मैंने कही, मुस्लिमुन ये एक शक्ल हो गई, मुस्लिमन अन देखें दूसरी आवाज़, और मुस्लिमिन
यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई इंशाल्लाह। तो ये मुनसरिफ असमात हैं जो तीन हालतों में तीन शक्लें बदलते हैं और मोस्ट ऑफ़ द टाइम यही होते हैं। दूसरी तरफ हमने देखा था, अच्छा नीचे इसी बात को देख लेते हैं कि हालत नसब में मैंने कहा था कि दो ज़बर के बाद अलिफ आती है, लेकिन बाज़ वक़्त क्या होता है कि हमारे पास दो किस्म के ऐसे कायदे हैं जब वो अप्लाई हो जाएँ। पहला कायदा क्या है कि अगर कोई नाम गोलता पर ख़त्म हो तो उसके दो ज़बर के बाद अलिफ नहीं आता, ठीक है। जैसे जन्नतुन जन्नतन में गोलता पर ख़त्म हो रहा है। जैसे एक और वर्ड है आयतुन, आयत को हम कहते हैं ना, तो आयतुन देखिए गोलता पे ख़त्म हो रहा है, आयतन तो यहाँ पे अलिफ नहीं आएगा, गोलता पे ख़त्म हो रहा है, और आया तिन, ठीक हो गया। तो ये बेसिकली हमारे मुनसरिफ असमा थे। गैर मुनसरिफ असमा क्या हैं? गैर मुनसरिफ असमा वो हैं जिन पे तनवीन नहीं आती, सिंगल हरकत आती है। जैसे मैंने कहा था यूसुफ़ू, या मैं कहता हूँ एक और नाम है सुलेमानू, ठीक है ना, सुलेमानु। अब देखें इसके ऊपर भी सुलेमानुन नहीं हो रहा, तो अगर एक पेश आ रही है तो इसका मतलब यह है कि ये गैर मुनसरिफ हैं, और ये थोड़े से ही हैं, 13% हैं, मतलब उनके मुकाबले वो थोड़े से हैं। और इनकी तीन हालतों में क्या होता है कि ये रफ़ा में तो पेश की हालत से बताते हैं यूसुफ़ू, नसब है तो यूसुफ़ा, और जर है तो ये ज़ेर पर नहीं जाते, ये जर में भी ज़बर पर रहते हैं यूसुफ़ यूसुफ़ा। अगर मैं सुलेमान को कहूँ ना इसकी तीन हालतें, तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर साफ़ कर लूँ। तो सुलेमान की अगर आप मुझसे तीन हालतें पूछें, आप भी बल्कि लिखिए, तो हालत रफ़ा में क्या हो जाएगा, सुलेमानू, ठीक है, ये सलमान लिख दे सुबहानअल्लाह यहाँ पे। तो हालत नसब में सुलेमाना, और हालत जर में जी क्या लगता है आपको, सुलेमानी या सुलेमाना, आप मुझे इंशाल्लाह बताइए कमेंट्स में। तो ये होगा सुलेमाना, ठीक है ना। तो क्या होता है गैर मुनसरिफ में, हालत जो जर है उसमें भी ज़बर आता है। तो ये एक अहम बात थी जो मैंने इंशाल्लाह बतानी थी। अब हम इंशाल्लाह गैर मुनसरिफ थोड़े से ही हैं ना, तो हम ऐसा करेंगे कि आने वाली क्लास में जो थोड़े से ना उनकी कुछ कैटेगरीज़ देख लेंगे कि भाई ये कितने हैं, थोड़े से ही हैं, तो कौन कौन सी चीज़ें होती हैं जो गैर मुनसरिफ होती हैं, जब हम उनको पढ़ लेंगे तो फिर हमारे लिए इंशाल्लाह टॉपिक जो है वो आसान हो जाएगा। आई होप कि इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी। एक सवाल था जो इंशाल्लाह जिसको मैं आंसर कर देता हूँ, फिर इंशाल्लाह हम इस क्लास को ख़त्म करते हैं। तो ये देखिए इंशाल्लाह एक सवाल आया था मैम मारिया सनम की तरफ से कि आपने इंसान की एग्जांपल दी, मुझे हमज़ा और अलिफ का फ़र्क कुछ और एग्जांपल से समझाइएगा, कैसे प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको पहली क्लास में बताया था, इंशाल्लाह आप भी इस तरह अपने सवाल क्यों लिख के पूछ सकते हैं या हैशटैग क्यों लिख के, ताकि मैं इंशाल्लाह उनका आंसर कर सकूं। तो ये बेसिकली मैंने बताया था कि अलिफ और हमज़ा में फ़र्क क्या होता है। अलिफ वो जिसके ऊपर हमज़ा वो जिसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या सुकून आता है, जल्दी से अगर मैं बताऊँ, अलिफ वो जिसके ऊपर कुछ भी नहीं आता, ठीक है ना। और इंसान की एग्जांपल में मैंने कहा था कि इंसान, तो इंसान के अगर मैं हरकत लगाऊँ ना, तो ये इन यहाँ पे इस वाले के नीचे ज़ेर आ रहा था, और सान में इस अलिफ के ऊपर कुछ नहीं आ रहा था, तो इसके अलिफ के ऊपर कुछ नहीं है ना, तो ये अलिफ है। तो ये बात थी। अगर मैं आपको कुछ और एग्ज़ाम्पल दूँ तो वो होंगी जैसे कि हम कहते हैं, अब देखिए मैं कहता हूँ ला, आपको पता है ना ला का मतलब, ला का मतलब नहीं, तो इस्लाम के ऊपर ज़बर है, अलिफ के ऊपर कुछ नहीं है, तो ये जो अलिफ यहाँ पे है इसको हम अलिफ कहेंगे, हमज़ा नहीं। अगर इसी को मैं अगर किसी जुमले में लिख दूँ, फ़र्ज़ करें मैं कहता हूँ पहला, जिसको आप इंग्लिश में कहते हो अल अव्वल, ठीक है ना। अब आप देखें कि ये जो लाम अलिफ ला, ये सेम यहाँ पे नहीं नज़र आ रहा आपको लाम अलिफ ला, ये देखें ये भी लाम है और ये अलिफ है, लेकिन ये मैंने ये नहीं कहा कि अलावल, मैंने बल्कि कहा अल अव्वल और ये मैंने कहा ला। तो फ़र्क क्या है कि यहाँ पे ये जो लाम के अंदर था ना, ये अलिफ नहीं हमज़ा था, तो उसके ऊपर देखिए मैंने हमज़ा भी लगाया, तो ये फ़र्क है, ठीक है। इसी तरह आप देखें एक और वर्ड है, हम कहते हैं अरबी में मलाबिस, मलाबिस कपड़ों को कहते हैं, तो आप देखें मला, तो ये अलिफ के ऊपर कुछ भी नहीं है, लाम के ऊपर ज़बर है, तो ये अलिफ है मलाबिस। और अगर फ़र्ज़ करें मैं कहूँ उस्ताज, तो मैं कहूँगा अल उस्ताज, तो उस्ताज हमज़ा के ऊपर पेश आ रहे हैं, तो ये हमज़ा है। तो ये इंशाल्लाह आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मज़ीद इंशाल्लाह मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगी उसके ऊपर, ताकि इंशाल्लाह आपकी वो परेशानी जो है वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाए, आपका सवाल जो है इंशाल्लाह क्लियर हो जाए। सो जज़ाकअल्लाह खैर आप सारों का इंशाल्लाह सपोर्ट करने का, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। रिवाइज़ लाजमी करते रहिए अपने नोट्स को इंशाल्लाह ताला, और आपका कोई क्वेश्चन हो आपका भी, तो इंशाल्लाह आप इस तरह से मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ठीक है जी। लाइक कीजिए इंशाल्लाह इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए,
सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया हुआ, और अपने दोस्तों को इस चैनल का लिंक दीजिए ताकि इंशाल्लाह वो भी सीख सकें और आपके लिए सदका जारिया बन सके। जज़ाकअल्लाहु खैर, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।